खांसी के इलाज के लिए दालचीनी का प्रयोग करना फायदेमंद होता है। खांसी से परेशान रहने वाले लोग आधा चम्मच दालचीनी के चूर्ण को 2 चम्मच मधु के साथ सुबह शाम सेवन करें। इससे खांसी से आराम मिलता है। दालचीनी के पत्ते का काढ़ा बना लें। 10-20 मिली मात्रा में सेवन करने से खांसी ठीक होती है। 1/4 चम्मच दालचीनी के चूर्ण में 1 चम्मच मधु को मिला लें। इसे दिन में 3 बार सेवन करने से खांसी और दस्त में फायदा होता है।